सक्सेसफुल बनने का सिर्फ और सिर्फ एक जरिया है, आप जो भी कर रहे हो उससे प्यार कर लो, आप मोहब्बत कर रहे हो उस चीज से, कि भाई विलीन हो जाओ उसके अंदर। आपको कुछ और अच्छा ही ना लगे ना जिस दिन अपने काम के अलावा, उस दिन आपको आपकी सक्सेस मिल जाएगी। हम नवा मेरे, तू है तो मेरी सांसें चले, बता दे कैसे मैं जीऊंगा तेरे बिना।